दूसरी जानब खैबर पख्तूनख्वा में नज़ला, जुकाम, खांसी और सीने के अमराज भी फैलने लगे हैं। 6 माह में मजमूई तौर पर 1,30,284 केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। महकमा सेहत ने एडवाइजरी जारी कर दी है और इस एडवाइजरी के मुताबिक सूबे के 35 अजला में इन्फ्लुएंजा के केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। सबसे ज्यादा 28,674 केसेस जून के महीने में सामने आए। दूसरी जानब खैबर पख्तूनख्वा में नज़ला, जुकाम, खांसी और सीने के अमराज भी फैलने लगे हैं। 6 माह में मजमूई तौर पर 1,30,284 केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। महकमा सेहत ने एडवाइजरी जारी कर दी है और इस एडवाइजरी के मुताबिक सूबे के 35 अजला में इन्फ्लुएंजा के केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। सबसे ज्यादा 28,674 केसेस जून के महीने में सामने आए।